आपको पता है कि ये आवाज कहाँ से आती है, क्यों आती है और इसे कोई नुकसान है या नहीं है, ये सब जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए। ये आवाज आती है हमारे जॉइंट्स में से। हमारे बॉडी में 6 अलग अलग टाइप के जॉइंट्स होते हैं। इस जॉइंट्स के बीच एक फ्लूइड होता है। इस फ्लूइड को साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। तो पहले समझते हैं कि साइनोवियल फ्लूइड क्या है और इसका क्या रोल है। साइनोवियल फ्लूइड को साइनोविया भी कहा जाता है। इस फ्लूइड को साइनोवियल मेम्ब्रेन सीक्रेट करता है। साइनोवियल फ्लूइड ज्यादातर मामलों में कलरलेस होता है, पर यह कभी कभी लाइट येलो कलर का भी हो सकता है। इस फ्लूइड में हाइल्यूरोनिक एसिड, ल्यूब्रिसेंट, यूरिया, यूरेट, ग्लूकोज प्रोटीन से मिलकर बना होता है। ये बहुत ही थिक होता है। हाइल्यूरोनिक एसिड और ल्यूब्रिसिन ही इस फ्लूइड को गाढ़ा और चिकना प्रवाही बनाते हैं। ये एग योग जैसा गाढ़ा प्रवाही होता है, पर यह एग योग से कुछ ज्यादा ही गाढ़ा प्रवाही होता है। ये फ्लूइड हमारे बोन्स को जोड़ के रखने का काम करता है। इसकी वजह से ही हम फ्रीली मूवमेंट कर सकते हैं और ये हमारे बोन्स को आपस में घिसने से भी बचाता है। और कोई भी अचानक स्ट्रोक होता है तो ये उसे आसानी से एब्जॉर्ब कर लेता है। अब आपको पता चल चुका होगा कि साइनोवियल फ्लूइड क्या है और इसका क्या रोल है। अब जानते हैं कि ये आवाज कहाँ से आती है। साइनोवियल फ्लूइड में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन जैसे गैसियस बबल्स के रूप में बनते हैं। जब हम अपनी उंगलियों को या किसी भी जॉइंट्स को मोड़ते हैं तो साइनोवियल फ्लूइड में प्रेशर बनता है। इसकी वजह से गैसियस बबल फूट जाते हैं और इसकी वजह से ही क्रैकिंग और पॉपिंग की आवाज आती है। आमतौर पर यह नॉर्मल है। अब सवाल आता है कि इससे कोई नुकसान है या नहीं है। इससे कोई नुकसान नहीं है। अगर आप गलत तरीके से बार बार अपने किसी भी जॉइंट्स को क्रैकिंग करने की कोशिश करते हैं तो ये नुकसान पहुंचा सकता है और इससे इंजरी भी हो सकती है। अगर आप स्पोर्ट्स के पर्सन हैं या आप बहुत ज्यादा वजन उठाते हैं या आपकी उम्र बहुत ज्यादा है और आपको पेन के साथ क्रैकिंग होती है तो ये नॉर्मल नहीं है। तो आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और आप यूं ही हेल्थ रिलेटेड वीडियो को पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे हेल्दी एंड स्टे क्रिएटिव।